गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्टेनो विद स्टेनोग्राफर। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 3 सेकंड्स में। स्टार्ट। बदलती युग सोच एवं जीवन शैली से होली त्योहार के रंग भले ही फीके पड़े हैं, या मेरे तेरे की भावना भाग दौड़ स्वार्थ एवं संकीर्णता से होली की परंपरा में धुंधल का आया है विराम। परिस्थितियों के थपेड़ों ने होली की खुशी को प्रभावित भी किया है, फिर भी जिंदगी जब मस्ती एवं खुशी को स्वयं में समेटकर प्रस्तुति का बहाना मांगती है, तब प्रकृति एवं परंपरा हमें होली जैसा रंगारंग त्योहार देती है विराम। इस त्योहार की गौरवमय परंपरा को अक्षुण रखते हुए हम एक उन्नत आत्म उन्नयन एवं सौहार्द का माहौल बनाएं, जहां हमारी संस्कृति एवं जीवन के रंग खिलखिलाते हुए देश ही नहीं दुनिया में अहिंसा, प्रेम, भाईचारे, सांप्रदायिक सौहार्द के रंग बिखेरे विराम। पर्यावरण के प्रति उपेक्षा एवं प्रदूषित माहौल के बावजूद जीवन के सारे रंग फीके न पड़ पाए विराम। नेक्स्ट। होली एक ऐसा त्योहार है जिसका धार्मिक ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक आध्यात्मिक दृष्टि से विशेष महत्व है विराम। पौराणिक मान्यताओं की रोशनी में होली के त्योहार का विराट समायोजन बदलते परिवेश में विविधताओं का संगम बन गया है, दुनिया को जोड़ने का माध्यम बन गया है विराम। हमारी संस्कृति की सबसे बड़ी विशेषता है कि यहाँ पर मनाए जाने वाले सभी त्योहार समाज में मानवीय गुणों को स्थापित करके लोगों में प्रेम, एकता एवं सद्भावना को बढ़ाते हैं विराम। वस्तुतः होली आनंदोल्लास का पर्व है विराम। होली शब्द का अंग्रेजी भाषा में अर्थ होता है पवित्रता विराम। पवित्रता प्रत्येक व्यक्ति को काम्य होती है, और इस त्योहार के साथ यदि पवित्रता की विरासत का जुड़ाव होता है तो इस पर्व की महत्ता शतगुणित हो जाती है विराम। प्रश्न है कि प्रसन्नता का यह आलम होली के दिनों में जुनून बन जाता है, कितना स्थायी है ? डफली की धुन एवं डांडिया रास की झंकार में मदमस्त मानसिकता ने होली जैसे त्योहार की उपादेयता को मात्र इसी दायरे तक सीमित कर दिया, जिसे तात्कालिक खुशी कह सकते हैं, जबकि अपेक्षा है कि रंगों की इस परंपरा की दीर्घ जीविता प्रदान करते हुए आत्मिक खुशी का जरिया भी बनाए विराम। नेक्स्ट। होली रंगों का निराला एवं अनूठा पर्व है, और हमारा जीवन ढेर सारे रंगों का एक पिटारा है विराम। यहाँ हर रंग जुदा है तो दूसरों से मिला हुआ भी विराम। एक रंग दूसरे से मिलकर तेजी से नया ही रंग रूप धर लेता है विराम। किसी
एक पर अटके रहकर काम चल ही नहीं सकता, विराम यही जीवन लीला है, विराम जितने रंग प्रकृति के हैं उतने ही हमारे हैं, और प्रकृति हर पल रंग बदलती है, विराम पुरानी पत्तियां शाख छोड़ती नहीं है कि नई खिरनी शुरू हो जाती है, विराम पतझड़ और बसंत साथ ही चलते रहते हैं, विराम धरती के भीतर के घुप अंधेरों को चीर कर बाहर निकला बीज फूल शाख पत्तियां और फल के रंग धर लेता है, विराम उगने डूबने खिलने फैलने मिलने सूखने झड़ने चढ़ने उतरने और खत्म होने का हर रंग प्रकृति में है और है होली के मन भावन पर्व में, विराम पर प्रकृति हो या होली इनसे उदासीन हम कुछ ही रंगों में सिमट जाते हैं, विराम गिले शिकवो उदासी तेरे मेरे क्रोध और कुंठा में ही अटक जाते हैं, विराम नतीजा जिंदगी में तनाव और उदासी घिरने लगती है, विराम नेक्स्ट होली की परंपराएं श्री कृष्ण की लीलाओं से संबद्ध है और भक्त हृदय में विशेष महत्व रखती है, विराम श्री कृष्ण की भक्ति में सराबोर होकर होली का रंग भरा और रंगीन भरा त्योहार मनाना एक विलक्षण अनुभव है, विराम होली जैसे त्योहार में जब अमीर गरीब छोटे बड़े ब्राह्मण शूद्र आदि सब का भेद मिट जाता है तब ऐसी भावना करनी चाहिए कि होली की अग्नि में हमारी समस्त पीड़ाएं दुख चिंताएं द्वेष भाव आदि जल जाए तथा जीवन में प्रसन्नता हर्षोल्लास तथा आनंद का रंग बिखर जाए, विराम होली का कोई न कोई संकल्प हो और यह संकल्प हो सकता है कि हम स्वयं शांतिपूर्ण एवं स्वस्थ जीवन जिएं और सभी के लिए शांतिपूर्ण एवं निरोगी जीवन की कामना करें, विराम ऐसा संकल्प और ऐसा जीवन सचमुच होली को सार्थक बना सकते हैं, विराम।